हेलो गाइस, अब मैं एक नए व्लॉग के साथ वापस आ रहा हूँ। अभी काफी ज्यादा मुश्किल होने वाला है आज मौसम जितना अच्छा है ना, तो आपको इसकी थोड़ी बहुत सिनेमैटिक्स देते हैं। चलिए भी सिनेमैटिक्स लें। ए क्या अन्य व शूटे मार रहे हो आप? नहीं। ओ वाओ, बहुत गंदा। गाइस ये देखिए, इतना पानी खराब है। इन्होंने पानी में पता नहीं क्या बनाया, बॉल भी बाहर फेंक दी तुमने। कुछ नहीं, इतना पानी खराब है, इस पानी में हम क्या करें। गाइस हमने सोचा कि हम 1v1 करते हैं, तो पहले फर्स्ट पर्सन है, तो ये आपको अब इसकी स्टार्ट है। कर तू। यार कितना मुश्किल है ये। नहीं हुआ गोल, आगे लग गया। यार शिट। बॉल आ गई। ये फर्स्ट पर्सन वाला तो नहीं हो रहा हमसे काम, कोई और चीज़ करते हैं। ठीक है, नमाज का टाइम होने लग गया, नमाज पढ़ते जाते हैं। अब तो हम अपनी मस्जिद भी खाएंगे। एसी चल रहे हैं, फुल माहौल अच्छा, 16 भी चल रहा। चले नमाज करते हैं। अरे उधर आ जाओ इमाम। अब हम जा रहे हैं एक बंदे को बुलाने। अगर वो आ जाता है तो ब्लॉग थोड़ा सा और बढ़ा लेंगे, वरना शायद हमें यहाँ पे ब्लॉग का नाम है कैंसिल ख़त्म करना पड़े। लेकिन आपको ब्लॉग ख़त्म करने से पहले हम बहुत बहुत सॉरी कहेंगे। हमारा फुटबॉल का मैच कैंसिल हो गया। आज उस दोस्त को बुला लिया, लेकिन वो दोस्त नहीं आ रहा। ठीक है, उस नानू घर वाला होता है हर वक्त, वो हर वक्त नहीं नानू घर होता है। ठीक है, कोई ऐसा दिन नहीं है जिससे वो नानू घर ना हो। और बस क्या कर सकते हैं। और इसे हाँ, हमारे ना इस वक्त टेस्ट भी चल रहे हैं, और जो स्कूल में वो जाते हैं ना, उसके स्कूल का ये भी है ईमान, इनके भी पेपर चल रहे हैं। और वो भाई नानू घर है, नानू घर यार, ये क्या कर सकते हैं हम। चलो अब हम आपको जाते हैं, थोड़ा बैठते हैं। व्लॉग तो एंड करना है, थोड़ा झूले बार वगैरह ऐसे दिखाते हैं। वैसे आज भाई आज मौसम ऐसे काफ़ी अच्छा है। आजा, आप बच्चों को तंग ना कर यार, ये बुली करता रहता है बच्चों को। बुली में गया यार, पता नहीं जो बच्चों को तंग करता रहता है। जीप पागल है ना, ये केस होना चाहिए इस पर, FIR कटवाओ। जीप आज पार्क जा रहे हैं, थोड़ा झूले लेंगे हम। झूले हम चिल्ड्रन है ना, चिल्ड्रन ऐसे। Just let me know you
प्रैंक करते हैं इसके बाद। वही मान बात सुन, अल्लाह की कट जी। इस वाले झूले पे कौन ज़्यादा जल्दी चढ़ेगा। वैसे इसने चढ़ना है, लेकिन देखते हैं क्या पता चमत्कार हो जाए। उतर नीचे हो, नीचे हो। पहले चढ़ गया और ऊपर आ गया, उसकी बात नहीं कर रहा था, लटकेगा कौन था? और लटकने वाला मेरे से नहीं होता। A few moments later. Many months later. 2000 years later. पे गया वो बंदर जो पहले साइड में पहुंचा, वो सही है, और जो नहीं पूछा वो पागल है। ऊपर चढ़, ऊपर चढ़, ऊपर चढ़ गया, चढ़ गया। मैं जीत गया। कैसे? चीटिंग करके। कोई नहीं। ओए मैं वहाँ से वीडियो बना, मैं स्लाइड से उतर। तो मैं स्लाइड वाला आपने देखा ही होगा पहले भी। रोल अप करते हैं क्लिप। बच्चों वाली स्लाइड है जो 3 साल के बच्चे लेते हैं। ये बहुत ज्यादा है, 50 साल के बुड्ढों के लिए है। ये जिंदगी मौत के खेल खेलते हुए अब्दुलरहमान नीचे उतरते। मैं फंस गया, सही में फंस गया। नजर आ रहे हो? देखे मैं फंस गया हूँ। गुड हो गया। आओ हम चलते हैं। भाई वो ऊपर भी नहीं बैठा हुआ लिटरली। चले भाई तुम ऊपर भी मान, तेरी बारी। चल ईमान शुरू हो। आ रही है, ये तो पतला ही है, ये तो कर लेगा। हाँ ये वाली गए। इतने आराम से लिए तूने। बच्चों वाली लेना, बच्चों वाली। यार ये क्या बनने हैं इतने, लगता है इस दुनिया में से मैं ही हूँ जितनी मुश्किल से स्लाइड लेता हूँ। देख तू, तेरे से नहीं आया जा रहा, मैं किस तरह आऊँगा यार। ये क्या बंदा है। गाइस अब हम तो थक गए हैं। आज व्लॉग कुछ गंदा ही गुजरा, लेकिन डेली लाइफ का व्लॉग था। ठीक है, व्लॉग कहते किसको है, अपनी डेली लाइफ दिखाना। तो अपना दिखाया कि अपने दोस्त से फिर रहा हूँ। तो आप इस व्लॉग को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना, और सब्सक्राइब को ठोक देना भाई। 2 सेकंड मिलते हैं बस, ठोक देना उसको, और लाइक भी कर देना। अगर लाइक ज़्यादा मिल गए तो इंशाल्लाह हम कोई अच्छा सा व्लॉग लेंगे। ठीक है, हम इस व्लॉग को ख़त्म करने लगे हैं। अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।